एक बार जंगल में तोता, मैना और मोर रहते थे। तोता बहुत चंचल था, मैना मीठी आवाज में गाती थी और मोर सुंदर पंख फैलाकर नाचते। तीनों अच्छे दोस्त थे। एक दिन जंगल में शिकारियों का दल आया। उन्होंने जाल बिछाया। तोते ने दूर से देखा और तुरंत मैना को मोर को खबर दी। मैना ने अपनी मधुर आवाज से सब पक्षियों को सावधान कर दिया और मोर ने अपने पंख फैलाकर शिकारियों का ध्यान भटकाया। सभी पक्षी उड़कर सुरक्षित जगह पर चले गए। उस दिन से सबने मिलजुल कर रहने और एक दूसरे की मदद करने का वादा किया।